अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूँ हानिया और मैं आज आई हूँ एक रेमेडी लेके। आज मैं कोई रेसिपी नहीं शेयर करूँगी आपसे, एक रेमेडी शेयर करूँगी जो हर घर का मसला बन चुका है, क्योंकि आज अब आ गई हैं सर्दियाँ और अब हर घर में ये मसले चल रहे हैं कि फ्लू, फीवर, कफ चल रहा है। जहाँ सर्दियाँ आ गई हैं वहाँ विंटर्स में दिल करता है कि आइसक्रीम खाएं, हम ये चीज़ खाएं, वो चीज़ खाएं, लेकिन अब हम क्या करें, हमारे गले ख़राब हैं, फीवर हो रहा है, फ्लू हो रहा है। तो मैं इन्हीं चीज़ों के लिए आज एक रेमेडी शेयर करूँगी आप लोगों से, ताकि आप लोग विंटर्स को खूब इंजॉय करें। अब आप सोच रहे होंगे यहाँ मैंने प्याज और अदरक क्यों रखा हुआ है। जब मैं आज कोई रेसिपी शेयर नहीं कर रही तो मैं प्याज और अदरक का कर क्या रही हूँ। तो मैं आपको यही बताना चाहती हूँ कि आज मैं रेमेडी शेयर कर रही हूँ, वो भी प्याज और अदरक से। तो चलें स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पे ली है एक प्याज और हमने लिया है अदरक, जिंजर और अनियन। चलें हम स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को हम पहले पील करेंगे, उसके बाद हम इन दोनों को जूसर के हेल्प से इनका जूस निकाल लेंगे इस तरह। ये है अनियन वाटर और ये है जिंजर वाटर। अदरक का पानी हम हेयर के लिए तो यूज़ करते हैं, लेकिन आज हम फ्लू और फीवर में कैसे यूज़ कर रहे हैं, तो मैं आपको यही बताना चाहती हूँ कि हम लोग आज फीवर, कफ और फ्लू की रेमेडी ये है कि जब भी आपको फ्लू, फीवर या कफ हो, आप इसी तरह से 5 मिनट्स के अंदर अंदर इन तीनों को बाय बाय कर सकते हैं और विंटर्स को एंजॉय कर सकते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ इसको पीना कैसे है। आप दिन में 2 दफ़ा आप इसको यूज़ कर सकते हैं। 1 स्पून, दोनों चीज़ें आपको 1 स्पून लेनी हो, सुबह और रात में। इससे ज़्यादा नहीं लीजिएगा, बस 1 स्पून लेना है आपको अनियन और 1 स्पून लेना है आपको जिंजर। ये थी मेरी आसान सी फ्लू, फीवर और कफ को बाय बाय कहने की एक इजी सी रेमेडी। उम्मीद करती हूँ आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे और अपने फ्लू, फीवर और कफ को बाय बाय कह देंगे और विंटर्स को खूब एंजॉय करेंगे आइसक्रीम्स के साथ। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। दुआओं में याद रहेगा। मैं फिर मिलूंगी एक नई रेमेडी या एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।